हेलो गाइस, वेलकम टू SR गोट फार्म। ये है हमारा पहला ब्लॉग। यहाँ पे हम आ गए हैं अंदर और ये सारी बकरियां हैं ब्रीड सिरोही। ये सारी बकरियां ब्रीड सिरोही की हैं। हमारे पास तो 1100 से ज़्यादा बकरियां हैं और यहाँ ये सारी बकरियां हैं। मैं हूँ हार्दिक, मिलते हैं अगले व्लॉग में। सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियो। सब्सक्राइब